اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا وقال الله عز وجل في موضع آخر فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ واجب الاحترام حضرات و حاضرین لائق عزت و احترام معزز سامعین اللہ پاک دی توفیق خاص دے نال مسنون خطبہ دے اندر قرآن مقدس دیاں دو آیات تساں باب دے سامنے تلاوت ہویاں نے اللہ پاک دے گے دعا ہے مولا کریم صحیح معنی دے اندر بیان کرن دی اور او دے تے مینوں تانوں عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے واجب الاحترام ذی وقار دوست و احباب
باب اللہ سبحانہ وتعالی نے بندہ مومن نو اور مومنہ عورت نو بڑے رتبے دے نال بڑے مقام دے نال نوازیا اور جو کوئی شخص مومن مرد نو تکلیف دے وے مومنہ عورت نو اذیت پہنچائے بہتان لگائے تہمت باندھے الزام تراشی کرے عزت نفس تے حملہ کرے او کائنات دا ظالم فاسی کے اور او گناہ کبیرہ دا مرتکب او دے واسطے ویل ہلاکت سورہ نور دیاں آیات دی روشنی دے اندر جو مومناں نوں تکلیف پہنچائے او روز قیامت بہت بڑے گناہ دا بوجھ اٹھائے گا گناہگاراں دی نافرمانا دی صف دے اندر کھڑا کیتا جائے گا عام مومن دی عام مسلمان دی عزت حرمت اللہ دے ہاں بڑی اہمیت دی حامل ہے اللہ رب العالمین اپنے بندیاں دے وچوں کسے مومن بندے دی تذلیل تحقیر او دی تنقیس اور بندہ مومن دی کسے بھی قسم دی اہانت نو کائنات دا رب نہ پسند کردا ہے عام مسلم مومن دی تکلیف اذیت بہت بڑا گناہ ہے اور جو کوئی شخص جیڑا کوئی بدبخت اور بد نصیب افضل ایمان والیاں تے کائنات دے بہترین برگزیدہ و چنیدہ لوگاں دے ایمان تے حملہ کرے اونا تے کیچڑ اچھالے اور اونا دے بارے بغض و عداوت دا اظہار کرے او دا جرم اور اس دا گناہ بہت ہی بڑا ہے او دے واسطے ہلاکت دبائے سے او دے واسطے ویل دا ذریعہ ہے اور او دے واسطے جہنم دی وعید ہے عذاب علیم دی بشارت ہے چونکہ اللہ سبحانہ و تعالی نے جنہ مومنہ دی از حد عزت کرن دا حکم دیتا ہے اگر کوئی شخص
ਉਹਨਾਂ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਮੋਮਿਨਾਂ ਤੇ ਕੀਚੜ ਉਛਾਲੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਤਬਰਾ ਕਰੇ। ਉਹ ਨਾ ਸਿਰਫ ਈਮਾਨ ਦੀ ਦੌਲਤ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਹੋਏਗਾ ਬਲਕਿ ਉਹ ਆਖਰਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਅਜ਼ਾਬ ਅਲੀਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਬਤਲਾ ਹੋਏਗਾ। ਅੱਜ ਦੇ ਖੁਤਬਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਜੋ ਗੁਜ਼ਾਰਸ਼ਾਤ ਅਹਬਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹਨਾ ਉਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਅੰਬੀਆਏ ਕਿਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਫਾਏ ਹਸਤੀ ਤੇ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਬਰਤਰ ਜਮਾਤ ਸਭ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲੋ ਆਲਾ ਗਰੋਹ ਉਹ ਜਮਾਤ ਉਹ ਲਸ਼ਕਰ ਉਹ ਗਰੋਹ ਔਰ ਫੌਜ ਜਿਹਨੂੰ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਰੱਬ ਨੇ ਆਪਣਾ ਗਰੋਹ ਆਖਿਆ ਆਪਣੀ ਜਮਾਤ ਆਖਿਆ ਆਪਣਾ ਲਸ਼ਕਰ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉਲਾਇਕਾ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਜਮਾਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜਮਾਤ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਫੌਜ ਅੱਲਾ ਦੀ ਫੌਜ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਾ ਇਨਾ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾਹੀ ਹੁਮੁਲ ਮੁਫਲਿਹੂਨ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਇਹ ਹੋਈ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਏ ਇਹ ਹੋਈ ਫਲਾਹ ਪਾਣੇ ਵਾਲਾ ਏ ਔਰ ਇਹ ਹੋਈ ਕਾਮਰਾਨ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਏ। ਤੋ ਅਹਬਾਬੇ ਗਿਰਾਮੀ ਉਹਨਾਂ ਪਾਕ ਬਾਜ਼ ਹਸਤੀਆਂ ਦੇ ਗੁਸਤਾਖਾਨ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਓ ਆਖਰਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਇਨਜਾਮ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਦੇ ਖੁਤਬਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਨਾਂ ਗੁਸਤਾਖਾਨ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜ਼ਲੀਲ ਓ ਰੁਸਵਾ ਹੋਏ ਔਰ ਆਖਰਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਅਜ਼ਾਬ ਅਲੀਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਬਤਲਾ ਹੋਏ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹਲਾਕਤ ਤਬਾਹੀ ਓ ਬਰਬਾਦੀ ਏ ਇਹ ਬਾਤ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿਤਾਬ ਓ ਸੁਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੀਸੀਓਂ ਸੈਂਕੜੋਂ ਦਲਾਇਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਤੋ ਆਈਏ ਮੈਂ ਚੰਦ ਇੱਕ ਅਹਾਦੀਸ ਆਯਾਤ ਕੁਰਾਨੀ ਔਰ ਵਾਕਿਆਤ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਅਸਹਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮਿਲ ਕੇ ਕਵੋ ਸੱਲੱਲਾਹੋ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਗੁਸਤਾਖ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਨ ਕੱਲ ਵੀ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਵੀ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਏ ਔਰ ਕਿਆਮਤ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੱਕ ਰੁਸਵਾ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਔਰ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਚਰਚਾ ਕਿਆਮਤ ਦੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਤੱਕ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਔਰ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨਹੂ ਵਤਾਲਾ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਸੂਰੇ ਨੂਰੇ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ
फरमाया वल्लज़ीना युज़ूनल मुमिनीना वल्मुमिनात बिगैरी मक्तसबू फ़क़द इहतमलू बुहतानं व इस्मं मुबीना। अल्लाह फरमांदे ने जेड़ा बंदा मोमन मर्दा नू और मोमिना औरता नू तकलीफ देंदा है और ओ अमल ओना दे वल मनसूब करदा है जेड़े अमल दे ओ मुर्तकिब नहीं होए जेड़े अमाल ओना इंजाम भी नहीं दिते। अल्लाह फरमांदे ने ओ बोहतान बांधने वाला ओ तोहमत लगाने वाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया बहुत बड़े गुनाह दा बोझ उठाएगा। मेरे भाई ओ सिर्फ गुनाहगार ही नहीं ओ सिर्फ खताकार ही नहीं ओ जमाने दा रुसवा बंदा है ओ बड़े गुनाहों दा बोझ उठा के जाएगा। हशर दे दिन दरबारे इलाही दे अंदर जलील हो के जाएगा रुसवा होएगा ओ दे वास्ते अजाबे अलीम दा ऐलान होएगा। मेरे भाई आइए बड़े प्यार दे नाल अर्ज करना चाहना कायनात दे अंदर मोमिन मर्द ते मोमिना औरतां कौन ने जिन्ना नू अल्लाह ने ईमान दी दौलत दे नाल नवाज़िया। मेरे भाई इस कुरान दे अंदर जिथे भी लफ्ज़े मोमिन दा इस्तेमाल होया है मोमिनीन तो मुराद मेरे नबी दे सहाबा पहले मुखातब ने मोमिनात तो मुराद मेरे नबी दियां सहाबियात पहलियां मुखातब ने जेड़ा उन्हां मोमिन मर्दां दे बारे यानी सहाबाए किराम दे बारे और उन्हां सहाबियात दे बारे जुबान दराजी करे कीचड़ उछाले उन्हां दी गुस्ताखी ते बेअदबी करे ओ बहुत बड़ा लईन बदबख्ते ओ दे वास्ते दुनिया व आखरत दे अंदर वैले। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद इमामे कायनात जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे पाक नबी दा फरमाने गिरामी सुनिया जे जरा। आपने फरमाया ला तसुबू असहाबी फरमाया लोगो मेरे सहाबा नू गाली ना दवो। मेरे पाक नबी अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया कोई बंदा भी मेरे सहाबा नू गाली ना दवे क्योंकि सहाबा ओ मोमिन ने सहाबा ओ हस्तियां ने। मेरे पाक नबी ने फरमाया लौ अनफका मिसला ओ दिन जहाबन तुआडे विचों कोई बंदा ओहद पहाड़ दे बराबर सोना खर्च कर देवे ओहद पहाड़ दे बराबर सोना खर्च कीता भी नबी पाक दे सहाबा ने एक मुठ जेड़ी जौवां दी अल्लाह दे राह च खर्च कीती है किसे बंदे दा ओहद पहाड़ जिन्ना सोना भी बराबर नहीं हो सकता। इन्ना ईमान मजबूत है और इतना ईमान अफजलो आला है जिन्ना दा ईमान इतना मजबूत होए इतना पसंदीदा होए ओना दे बारे तबर्रा करना ओना दी गुस्ताखी ओ बेअदबी करना कितना मेरे भाई जुर्मे अजीम है। आइए बड़े प्यार दे नाल अहदीस ते गौर कीजिए। मेरे नबी करीम रऊफ रहीम अलैहि तहियत व तस्लीम ने
दो मरतबा फरमाया। मेरे पाक नबी अली सलाम फरमांदे ने लोगो मैं अपने सहाबा दे बारे च तुहानू अल्लाह दी याद दिलाना, अपने सहाबा दे बारे तुहानू अल्लाह तो डराना, यानी मेरे तो बाद मेरे सहाबा दी इज्जत करे आजे, मेरे तो बाद मेरे सिद्दीको फारूक उस्मानो हैदर दी इज्जत करे आजे। फरमाया फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम, फरमाया जिन्ने मेरे सहाबा नाल मुहब्बत की गोया के उन्हें मैं मुहम्मद नाल मुहब्बत की है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमन अबगज़हुम, और जिन्ने ओना दे नाल बुगज़ रखिया, फरमाया फाबी बुगज़ी अबगज़हुम, ओना दे नाल बुगज़ रखन वाले दे नाल असां भी बुगज़ रखांगे, ओना दे नाल मुहब्बत करन वाले दे नाल असीं भी मुहब्बत करांगे। मेरे भाई सहाबा दी मुहब्बत नबी जी दी मुहब्बत है, और नबी पाक दे सहाबा दी नफरत नबी पाक अली सलातो सलाम तो। मेरे भाई ए जनाब नाराजी ते दुश्मनी दा मियारे बड़े प्यार दे नाल अरज करना चाहना। मेरे पाक नबी अली सलाम ने फरमाया मन सब्बा असहाबी فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعين। फरमाया जेड़ा बंदा मेरे सहाबा ते लानत करे ओदे ते अल्लाह दी भी लानत है, ओदे ते मलाइका दी भी लानत है, और ओदे ते कुल कायनात दी लानत है। जेड़ा बंदा अहले ईमान ते सहाबाए किराम ते लानत करदा है ओ देते एक लानत नहीं, कायनात दी हर चीज दी लानत ओ दे दे बरस दिए। मेरे भाई आइए बड़े प्यार दे नाल इना हदीस ते गौर कीजिए। मेरे प्यारे नबी करीम अलैहि सलाम ने फरमाया इज़ाराई तुम लजीना यसुबूना असहाबी फकूलू लानतुल्लाही अला शर्रिकुम। मेरे पाक नबी ने फरमाया तिरमजी शरीफ दी रिवायत, आपने फरमाया जदों तुसी देखो के कोई बदबख्त बंदा, मैं इंज कह दिया कोई लईन कोई बदनसीब कोई बख्ता दा मारिया कोई खन्नास कोई शैतान दा पैरोकार, जदों दुनिया ते मेरे पाक नबी दे सहाबा दे बारे लानत करदा है गाली ते गलोच करदा है सबो शतम करदा है। मेरे पाक नबी ने फरमाया उन्हों आखो लानतुल्लाही अला शर्रिकुम। ए दस्या गया के जिथे सहाबाए किराम दी गुस्सा कीता जाएगा। सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह दा दौरे एक बदबख्त बंदा ए कहंदा है जनाब अमीरे मुआविया रजी अल्लाह ताला हो इना नालों उमर बिन अब्दुल अजीज बेहतर ने, उमर बिन अब्दुल अजीज दा रुतबा अमीरे मुआविया दे नालों बेहतर है। अल्लाह अकबर अल्लाह, जनाब उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दौरे खिलाफत दे अंदर गुस्ताखे अमीरे मुआविया नू अपने दरबार दे अंदर बुलाया, लोकां दे सामने इस जनाब गुस्ताखे सहाबी नू मेरे पाक नबी दे सहाबी दे गुस्ताख नू कोड़े मर बरसाए और इनू सख्त सजावां दे नाल दो चार कीता है। मेरे भाई बड़े प्यार दे नाल
अर्ज करना चाहना सहाबा इकराम दी इज्जत करना ईमान दा मेयार है ईमान दा हिस्सा है जेड़ा बंदा नबी पाक दे सहाबा दी गुस्ताखी करेगा ओ अल्लाह दे हां खताकार ही नहीं गुनागार ही नहीं बल्कि ओदे वास्ते हलाकत ते अजाबे अलीम दी वईद है। आइए मेरे भाई मैं चंद सहाबा इकराम दियां पाक बाज शख्सियात दा तज़किरा सुना दियां ताके पता चल जाए जेड़े जेड़े दौर दे अंदर जेड़े जेड़े जमाने दे अंदर जेड़ी जेड़ी धरती ते मेरे पाक नबी दे सहाबा दी गुस्ताखी कीती गई। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया आखरत दे अंदर इबरत दा निशाना बना दिता है। आइए मेरे भाई बड़े प्यार नाल अरस करना चाहना सहाबा किराम दी मुहब्बत मेरा ईमान है ओना दी अकीदत मेरा मेरे भाई ईमान दा हिस्सा है। इस वास्ते आइए बड़े प्यार दे नाल मेरे नबी करीम अली सलाम दे सहाबा दे हुबदार बन जाइए ओना दे वफादार बन जाइए और ओना दी वकालत करने वाले बन जाइए। शगिर्दी जिन्ना ने प्यारे दी कीती उम्र सारी अंदर नजारे दे बीती शगिर्दी जिन्ना ने प्यारे दी कीती उम्र सारी अंदर नजारे दे बीती नजारे दे बीती अशारे दे बीती नबी जी दे सोहने दवारे ते बीती नबी दिया फौजा कितारा दे साथी ओ लैला दे साथी मजारा दे साथी जो नबी दे सहाबा नू मंदा बुलावे खुदा दी कसम ओ जहन्नम नू जावे एंदा मेरे भाई ठिकाना जहन्नम अजाबे अली में एदे वास्ते वैले हलाकते। आइए बड़े प्यार दे नाल अर्ज करना चाहना मेरे नबी पाक दे सहाबा दी इज्जत करना ऐन ईमान इबादत है जेड़ा बंदा उन्हां दे बारे जुबान दराजी करे कीचड़ उछाले उन्दे वास्ते मेरे भाई दुनिया आखरत दी हलाकत है। इमाम इब्ने सैरीन रहमतुल्ला अलैह वक्त दे बहुत बड़े मुहद्दस ने बहुत बड़े फकीह ने सुनना बड़ी अकीदत दे नाल हजरत इमाम इब्ने सैरीन रहमतुल्ला अलैह काबातुल्ला दा तवाफ कर रहे ने बैतुल्ला दियां ज़ियारतां कर रहे ने खाना काबा दे चक्कर लगा रहे ने अल्लाहु अकबर अल्लाह। इसे दौरान इन्हां ने जनाब एक मंजर वेखिया एक शख्स जेड़ा है एक कहंदा है अल्लाहुम्मा गफिरली वाअज़ुन्नु अल्लाह तगफिरली एक कहंदा है अल्लाह मैं मुआफी दा सवाल करना मैनू माफ कर दे नाले भी कहंदा है मैनू गुमान है कि अल्लाह तू मैनू माफ नहीं करना बार बार ये कलिमात दी जुबान ते जारी ने कहंदा है अल्लाह तू मैनू माफ कर दे मैनू नहीं लगता कि तू मैनू माफ करेगा अल्लाह अकबर अल्लाह। ते हजरत इमाम इब्ने सैरीन रहमतुल्ला अलैह ने जदों इस बंदे दियां ये गल्लां सुनियां ये मायूसी दियां गल्लां करदा है ते रब नू पिया बुलांदा है हजरत दे कोल गए ते जाके कहंदे ने भी की माजरा है की गल है किहड़ा पाप कमा ले आई ओए किहड़ा गुनाह कीता है कि तेनू तेरा रब भी माफ नहीं करेगा अल्लाह अकबर अल्लाह। ए बदबख्त आदमी ए जनाब बदनसीब आदमी ओना बलवाइयां ते खारजियां दे अंदर ओना फितना परस नाम निहाद मुसलमाना दे अंदर शामिल सी कि जिन्ना मदी
मदीना दे अंदर प्यारे उस्मान रजी अल्लाह तआला होते शहादत दा जनाब हमला कीता है और प्यारे उस्मान नु मदीने दे अंदर बेदर्दी दे नाल शहीद कीता गया है। कौन उस्मान है? मजलूमे मदीना उस्मान है, शहीदे मदीना उस्मान है। ए बदबख्त कहंदा है मैं ओ जालिमा के प्यारे उस्मान रजी अल्लाह ताला नहोनू जिदो शहीद कर दिता गया ओना नू शहादत तो बाद ओना दे चेहरे तो मैं कपड़ा हटाया ते ओना दे चेहरे ते मैं ओना दे रूहे अनवर ते मैं तमाचर सीध कीता और उस वक्त बीबी नायला हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हा दी वफादार बीबी सैयदा नायला ने ए मंजर वेख्या के आप नू शहीद करन तो बाद भी मेरे उस्मान ते जुलम हो रहा है, मेरे उस्मान दे मुबारक नौरानी चेहरे ते तमाचे रसीद कीते जा रहे ने। बीबी नायला रह न सकिया, आपने बद्दुआ कर दिती ओए जालिमा बदबख्ता जा तू दुनिया तो अंधिया हो के मरे और जेड़े हाथ दे नाल तू प्यारे उस्मान नू प्या तमाचे मारना है तेरा हाथ शल हो जाए और तेनू अल्लाह कदे भी माफ ना करे। ऐ तीन बद्दुआवां बीबी नायला ने दितियां ने तारीख दमिश्क दे अंदर अल बदाया व नहाया दे अंदर लिखे आए। ए बदबख्त बंदा अपनी जिंदगी दे अंदर ही बेनाई तो महरूम हो गया, इंदा हाथ जेड़ा सी इनू भी जनाब अल्लाह दी तरफों आफत आन पहुंची, इंदा हाथ भी शल हो गया है। ए हुन बैतुल्ला दे चक्कर लांदा है, अल्लाह दे कोलों पिया माफिया मंगदा है, आंदा है अल्लाह तू मैनू माफ कर दे पर मैनू नहीं लगदा तू माफ करेगा। अल्लाहु अकबर अल्लाह। ए कहंदा है हजरत जी तुसी मेरे वल वेखदे पए हो, मेरियां अखियां दी बिनाई भी जा चुकी है, हाथ मेरा भी एक दरख्त दे तने दी तरह हो चुकया है और मैनू ए लगदा है जिवें अल्लाह ने मैनू अखियां तो महरूम कर दिता है, मेरे हाथ नू अल्लाह ने शाल कर दिता है, रब ने मैनू माफ भी कोई नहीं करना। हाँ हाँ मेरे भाई मैं अरस करना चाहना, जेड़ा सहाबा दा दुश्मन है सहाबा दा गुस्ताख है ओदे ते अल्लाह दी सख्त नाराजगी है, ओदे ते अल्लाह दा गजब है अल्लाह दा कहर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ओदा ठिकाना जहन्नुम बनाया है, ओदे वास्ते अजाबे अलीम दी वईद है। अल्लाहु अकबर अल्लाह। जिस जमाने दे अंदर जिस दौर दे अंदर जिन्ना हालात दे अंदर मेरे नबी दे सहाबा दी गुस्ताखी की गई, इबरत दा निशाना कायनात दे रब ने बना दिता है। आइए बड़े प्यार दे नाल अरज करना चाहना, इमामे कायनात जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे पाक बा सहाबा किराम दे गुस्ताख नू अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया ते भी जलील कीता है, आखरत दे अंदर भी रुसवा कीता है। मेरे नबी पाक दा एक सहाबी है जिंदा नाम साद बिन अबी वक्कास है, कहो रजी अल्लाह ताला रजी अल्लाह ताला हो। ए ओ साद ने के जिन्ना नू मेरे पाक नबी ने ओहद दे मौके ते फरमाया ऐ मेरे साथ तीर चलाई जा, तीर अंदाजी करी जा, दुश्मना नू तहे ते करी जा, इतना कमाल जंगजू तीर अंदाज ते निशाना बास साद बिन अबी वकास है। मेरे पाक नबी दा कल्ले साद बिन अबी वकास ने दिफा कीता है। मेरे महबूब ने फरमाया
फिदा का अबी व उम्मी। सारा जग कहिंदा है अल्लाह दे नबी जी तुहाडे तो साडे मां बाप कुर्बान होन, वासाद तेरी अजमत ते रुतबे तो कुर्बान जावा, तेनू मेरा नबी कह रहा है फिदा का अबी व उम्मी या साद इर्मिया साद फिदा का अबी व उम्मी। ए ओ साद बिन अबी वकास कूफे दे गवर्नर ने हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु दा दौरे हुकूमत जनाब साद बिन अबी वकास कूफे दे गवर्नर ने और कूफे दे वल्लों कदे भी खैर दी खबर नहीं आई। ए जनाब बदबख्त कूफी ए नजायजी शिकायतां लैके अमीरुल मोमिनीन जनाब उमरे फारूक दे दरबार दे अंदर आए ते आ करके कहिंदे ने अमीरुल मोमिनीन जेड़ा तुसी गवर्नर बना के भेजे आए उनका तुसी मुहासबा करो। ओ जनाब नमाजा बड़िया लंबिया पढ़ांदे ने और ओ अपनिया ड्यूटियां ते जिम्मेदारियां अदा नहीं करते। जनाब उमर बिन खत्ताब बड़े हैरान होए के साथ होए जिदियां नबी पाक ने तारीफां कीतियां ने मेरे प्यारे उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जिदो ए जनाब कूफे दे वल्लों शिकवा शिकायत करने वाले आ रहे ने जनाब उमर बिन खत्ताब ने एक तहकीकाती कमेटी तश्कील दे के कूफे दे वल रवाना कीता है। एक कमेटी दे जितने भी अराकीन ने एक कूफे दी गली गली दे अंदर मस्जिद दे अंदर बाजार दे अंदर जाके पुछदे ने बई तुहानू कोई गवर्नर तो कोई शिकायत दसो। अमीरुल मोमिनीन दा पैगाम है जे गवर्नर दी कोई शिकायत तुहानू कोई मसला है ते जरूर बयान करो। ए जनाब जनाब उमर बिन खत्ताब दे फरिश्ता दाम जेड़ी मस्जिद दे अंदर जेड़े मोहल्ले बाजार दे अंदर गए सारे ने आख्या साते कुरान दा कारी ए आलमे कुरान ए बड़ाई मुदब्बर सियासतदान ए अल्लाहु अकबर अल्लाह। ए चलदियां चलदियां लोग कूफा दी एक मस्जिद दे अंदर पहुंचे इत्थे जनाब एक बदबख्त बंदा जिदा नाम अबू सादा है। इस बदबख्त बंदे ने जनाब साद बिन अबी वकास दे बारे नजायजी तबर्रा ते कीचड़ उछालना शुरू कर दिता है। ए कहंदा है ओए पूछने वालों तुसी नोट करो मैं दसना साद किवें दा बंदा है। ए कहंदा है इन्नहु ला यसीरु बिसरियाम वला युक्सिमु बिसवियाम वला यादिलु बिलकजियाम। ए कहंदा है तीन गल्लां नोट करो उन्हां चों पहली गल के साद बिन अबी वकास जंग वास्ते जो लश्कर तैयार करते ने फौज रवाना करते ने ते आप जिहाद लई नहीं निकलते और जो जंग दा माल यानी माले गनीमत आ जाता है उहदे च बेइंसाफी करते ने अपनियां नूं नवाजते ने और अदालत दे अंदर फैसले भी अपनी मर्जी दे नाल करते ने और फैसले भी इंसाफ दे वाले नहीं करते। ए जनाब नोट करने वाले आ ए गल्ला नोट करके अमीरुल मोमिनीन नूं पहुंचा दितियां ने। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु नूं जनाब साद ते बड़ा एतमाद सी लेकिन आप अपने उमाल दा मुहासबा कीता करदे सी। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जनाब साद नूं बुलाया उन्हां कूफियां दे बारे आपने फरमाया कि ऐ गल्लां ए जनाब अहले कूफा दे विचों कुछ लोगों ने कीतियां ने। जनाब हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह अन्हु ते तोहमत लगाई गई बहुतान बांधे आ गया मेरे नबी दे सहाबा ते कीचड़ उछाले आ गया। इधर वेखी ना जरा सहाबा किराम दे बारे इन्हां कूफे वालियां ने कितनी बगावत कीती है
हजरत साद रजी अल्लाह तआला हो खड़े होए आ फरमांदे ने अमीरुल मोमिनीन इंदी गुफ्तगू दे जवाब दे अंदर एक बात मैं कहना चाहना आ फरमांदे ने अल्लाहुम्मा इन काना हाजा अब्दू का काजी बन ए बंदा झूठा है अल्लाह अगर ए बंदा कज़ाब है झूठा है और ए रियाकारी लई लोकां नू दिखान वास्ते खड़ा होया है अल्लाह ने तेन बोहतान लाए ते मैं दे वास्ते तेन बद्दुआवां करना जनाबे साद बिन अबी वकास ने ए दुआ कीती है अल्लाहुम्मा इन काना हाजा काजी बन फातिल उमरहू वातिल फकरहू वारिजहू बिल फितन हजरत साद बिन अबी वकास कहिंदे ने अल्लाह इस झूठे बंदे दी उम्र लंबी कर दे अल्लाह दी उम्र ही लंबी ना करी इंदे ते फाके भी लंबे कर दे और अल्लाह इनू फितनियां दे अंदर भी मुबतला कर दे अल्लाहु अकबर अल्लाह एक सहाबी दी तकलीफ पूरे जग दी तकलीफ है एक सहाबी दी तकलीफ मेरे भाई मेरे पाक नबी दी तकलीफ है अरशां वाले रब दी नाराजगी है जनाबे साद बिन अबी वकास कहिंदे ने अल्लाह ए झूठा बंदा है तू जानना है अल्लाह इनू लंबी उम्र देवी इंदे ते लंबे फाके डाल दे इनू फितनियां दे अंदर मुबतला कर दे अल्लाहु अकबर अल्लाह हदीस दा रावी कहंदा है ए बंदे नू इन्नी लंबी उम्र मिली इन्नी लंबी उम्र मिली इंदे घर वाले भी इहदे मरण दी दुआ करदे ने इंदे यार दोस्त भी इहदे मरण दी दुआ करदे ने बिलाखर आप कहंदा है कि मैं मर जावां ए जिंदगी नालों मरिया ही चंगा हां अल्लाहु अकबर अल्लाह और अल्लाह पाक ने लंबी उम्र दिती इनू रोल रोल के मारिया इनू फाकियां दे अंदर मारिया इनू मोहताजियां दे अंदर मारिया इनू जिल्लत दे अंदर दो चार कीता है लंबी उम्र भी मिली ते लंबे फाके भी मिले लंबी उम्र भी मिली ते लंबियां मोहताजियां भी मिलिया इंदा दिमाग कम करना छोड़ जांदा है ए बहन बीवी बेटी दी पहचान भी भुल जांदा है लोकां दियां बहू बेटियां दी इज्जत ते कीचड़ उछालदा है मैनू कायनात दे रब दी कसम है साद कौन है जेड़ा अशरा मुबशरा दे विचों जन्नती नवाब है जन्नती शहजादा है एक कूफी बदबख्त ने झूठा इल्जाम लाया नजायज तोहमत लाई अमीर उल मोमिनीन दे दरबार दे अंदर जनाब साद ने बद्दुआ कीती अल्लाह अगर झूठा है दुनिया वालियां नू दिखा दे ए फाकियां दे अंदर मरे जिल्लत दी मौत मरे फितनियां दे अंदर मरे मैनू कायनात दे रब दी कसम है फिर मदीने दे बासियां ने वेखिया कूफे दे लोगां ने वेखिया साद बिन अबी वकास दा गुस्ताख मरिया जिल्लत दी मौत मरिया ए दियां अखियां दे बोवे इतने ज्यादा बाहर आ चुके ने के दे होंटा दे नाल मिलदे ने इन्हें अगर किसे नू वेखना हुंदा ते कोई बंदा वेखिया भी नहीं सी जांदा अपने बूवियां नू उठा के वेंदा इंदी शक्ल ही अल्लाह ने बदसूरत बना दिती इंदी शक्ल ही बिगड़ गई ए दुनिया ते जलील होया ते आखरत दे अंदर की इंजाम है अल्लाह फरमांदे ने वल्लज़ीना युज़ूनल मुमिनीना वल मुमिनात बिगैरी मक्तसबू फ़क़द हितमलू बुहतानन व इस्मन मुबीना
सहाबा किराम दे गुस्ताख नू अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया ते रुसवा कर दिता है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह अर्ज करना चाहना मेरे भाई, हजरत अबू हुरैरा कहो रजी अल्लाह ताला, साढ़े पांच हजार हदीसां दा रावी अबू हुरैरा है, इमाम अल मुहद्दिसीन अबू हुरैरा है। कई लोग हजरत अबू हुरैरा दे बारे तबर्रा करदे ने, उन्हां दी हदीसां नूं नहीं मनदे, उन्हां दी फकाहत ते जरा करदे ने। आ वेखना मेरे भाई, अर्ज करना चाहना, कूफा दी जामे मस्जिद है, इत्थे जनाब मेरे नबी पाक दे कुछ जनाब मन्ने वालियां दे मुसलमाना दा एक हलका मौजूद है, दीन दियां गल्लां हो रहियां ने। एक खुरासानी नौजवान आया, इन्हें आके एक मसला पूछया कि अगर जानवर दे थना दे अंदर दुध रोक लिया जाए उनके बारे की मसला है, ते दसने वाले ने मसला दसिया कि नजायज है, हराम है। नबी पाक ने मना की के जो तुसी जानवर फरोख्त करो ते इना चीजा तो बच जाओ। ते बयान करने वाले ने हदीस बयान की थी। जी देरा भी जनाबे अबू हुरैरा सन, ए खुरासानी नौजवान मदबख्त बंदा, ए कहंदा है अबू हुरैरा दी हदीस नू मैं नहीं मनदा, मैनू कोई होर दलील दियो। अज ए गल कर रहा है, गल पूरी नहीं होई, मस्जिद दी छत तो एक बहुत बड़ा सांप अजदहा उतरिया, जेड़ा इंदे पिछे दौड़दा है। मस्जिद दे लोग भी भाग गए, ए भी अग्गे लग के दौड़दा है। इनू लोग कहिंदे ने ओए कमीनिया बदबख्ता, तुब तुब तू तौबा कर ले, तौबा कर ले, अगर तू तौबा ना कीती ए अजदहा तेनू जिंदा निगल लेगा, तू दुनिया ते भी जलील होएगा, आखरत के अंदर भी ये देवास ते रुसवाई दा ऐलान होएगा। मेरे भाई हजरत अबू हुरैरा रसी अल्लाह ताला नहो दी इज्जत ते हमला करने वाले नू अल्लाह ने दुनिया ते ओदा इंजाम बद दिखाया। मेरे भाई मैं केड़े केड़े वाकया सुनावा, जिस जमाने दे अंदर मेरे नबी दे सहाबा दी गुस्ताखी कीती गई, अल्लाह ने दुनिया दे अंदर फितनियां च मुबतला कर दिता है, अजाबे अलीम दे अंदर मुबतला कर दिता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह और मसलक के हक दे तर्जमान वकीले सहाबा ओ अहले बैत हजरत सैयद सत्तैन शाह नकवी हाफिज़ाहुल्ला ने अपनी एक तकरीर च वाकया सुनाया, उन्हें लिखिया आ फरमांदे ने कि इन्हां दे खानदान दे अंदर ही इन्हां दा एक करीबी रिश्तेदार मरिया, करीबी अजीज मरिया, जदों इहदी मौत वाकई होई इहदी जुबान चो कुत्ते दी तरह भौंकन दे ए हालात ते अल्फाज जारी ने, ए मरदिया वक्त कुत्ते दी तरह भौंकदा है। दसने वाले दसिया हजरत शाह साहब ने अपनी किताब अपने खुतबात दे अंदर लिखिया है कि ए बदबख्त बंदा जदों इहदे वेड़े घर दे अंदर कुत्ता दाखिल हुंदा, ए माज़ल्ला अल अयाज़ु मिल्ला हजरत शेखैन दी वल मनसूब करदा, जनाबे अबू बकरो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दा नाम लैके इस कुत्ते नू मुखातिब करदा। जदों इहदी मौत दा वक्त करीब आया, अल्लाह पाक ने इस इंसान नू कुत्ते वाली जुबान अता कर दिती है। ए हलाकत ए वैल ए तबाही ए बर्बादी ए। आइए मेरे भाई मैं अर्ज करना चाहना, अल्लाह अकबर। अल्लाह सुनिया जे जरा, एक बदबख्त बंदा जेड़ा दुनिया दे अंदर मेरे सिद्दीक अकबर दे बारे भौंकदा है, प्यारे उमरे फारूक दे बारे जुबान गंदी करदा है, इंदी मौत दा वक्त करीब आया, इनू जनाब कब्र दे अंदर उतार दिता गया है। फजाइले सहाबा किताब
किताबे मौलाना इरशादुल्ला कसरी हाफिज़ाहुल्ला ने अपनी किताब दे अंदर लिखे आए चंग दे इलाके दा वाकया है। ए बंदा जनाबे शेखैन दी जनाब तोहीन ते अहानत करने वाला ए जिदो मरिया तेनू कब्र दे अंदर उतार दिता गया है। अल्लाहु अकबर अल्लाह लोका आखिया के बहुत बड़ा जनाब दुनिया दे अंदर जाकिर सी और दुनिया दे अंदर इस बदबख्त दा बड़ा चर्चा सी ना इनू कब्र दे अंदर उतार के फुला जगह ते मुंतकिल कर दियो इंदी कब्र नू शक कीता गया इंदी कब्र नू फाड़िया गया इंदी कब्र दे अंदर खिंजीर पाया गया इंदी कब्र दे अंदर खिंजीर दा वजूद पाया गया। मेरे भाई ये दुनिया दे अंदर भी अजाब है आखरत दे अंदर भी अजाब है। अल्लाहु अकबर अल्लाह और सुनना बड़े प्यार दे नाल एक ओ बदबख्त बंदा है जेड़ा सहाबा किराम दे दुश्मना च बह के गूंगा बन जांदा है सहाबा किराम दे दुश्मना च बह के ओना दा रंग अपने आप ते चढ़ा लैंदा है। अल्लाहु अकबर अल्लाह हालांकि आप ने कदी गाली ते सबो शतम नहीं सी कीता लेकिन जिन्ना च बैठदा सी ओ सहाबा दे दुश्मन सी। इस बंदे दी मौत दा वक्त करीब आया मौत दा वक्त करीब आया ते लोग इनू कहिंदे ने भी कलमा पढ़ ला इला पढ़ ए कहिंदा है ओ मैनू तुहाडी आवाज सुन रही है मैं आप कलमा पढ़ना चाहना पर मैं करा की मेरी जुबान ते कलमा जारी नहीं हो रहा। और कहने वाले ने आखिया ए ओ बदनसीब बंदा है जेड़ा ओना लोकां च बैंदा सी ओना काले करतूत वाले च बैंदा सी ओना दुश्मना च बैंदा सी ओना नाल यराने रखदा सी के जेड़े अबू बकरो उमर नू गाली देंदे सी ए अबू बकरो उमर नू गाली देने वाले च बैठने वाला आज बवक्ते मौत एदी जुबान ते कलमा जारी नहीं हो रहा। हुण मैनू ये दस जिहड़े गाली देने वाले ने उन्हां दा की अजाब होएगा उन्हां दे वास्ते की वाइद होएगी। इस वास्ते मेरे भाई आइए मेरे नबी पाक दे सहाबा दे मुहब्बत ते ईमान दे नाल उन्हां दे वफादार बन जाइए। सहाबा दी इज्जत ते वकालत हर मोमिन दा हर बंदे दा ईमान है हर बंदे दा मेरे भाई उन्हां ते लाजिम व मलजूम है। अल्लाहु अकबर अल्लाह बड़े प्यार दे नाल अरज करना चाहना सहाबा बाज मोमिन दे नहीं हुंदे गुजारे ने। अल्लाह सहाबा दी सच्ची होब नसीब फरमाए। अरज करना चाहना सहाबा बाज मोमिन दे नहीं हुंदे गुजारे ने ओ सजदे नाल आका दे जिमें चन नाल तारे ने। सहाबा बाज मोमिन दे नहीं हुंदे गुजारे ने। और कौन मेरे नबी दे सहाबा दिने राती ओ रज रज के दिने राती रज रज के दीदार आका दा कर दे रे नमाजा सारिया मेरे आका दे पिछे पढ़ दे रे। ताइयों अल्लाह ने फरमाया ओ मालिक जन्नतां दे सारे ने ताइयों अल्लाह ने फरमाया ओ मालिक जन्नतां दे सारे ने सहाबा बाज मोमिन दे नहीं हुंदे गुजारे ने। और बड़े प्यार दे नाल अज ये जुमला नबी पाक
उम्मत दे सहाबा दी मदा दे अंदर तेरे सामने लैके आया। बड़े प्यार दे नाल अर्ज करना चाहना, मुस्तफा दे यार सानू जान तो प्यारे हैं, मुस्तफा दे यार सानू जान तो प्यारे हैं, कमली वाला चन्ने सारे चन्न दे तारे हैं, मुस्तफा दे यार सानू जान तो प्यारे हैं। और कौन सहाबा ने बेमिसाल डिठा जिन्ना चेहरा हुजूर दा, बेमिसाल डिठा जिन्ना चेहरा हुजूर दा, कीता ए दीदार जिन्ना चेहरा पुर नूर दा, सहाबा नाल कौन करे, सहाबा नाल कौन है जो करे हम सरी, ओ नदी शान दे गवाह कुरान दे पारे ने, मुस्तफा दे यार सानू जान तो। अल्लाह रब्बुल आलमीन सहाबा दी सच्ची गुलामी और अकीदत नसीब फरमाए, और उन्हां दी इज्जत हुरमत दा अल्लाह रब्बुल आलमीन दिफा करन दी, इज्जत एहतराम तौकीर करन दी तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावा।